सिट्टू जी आपके लिए शायरी है, जरा ध्यान से सुनिएगा। इस शायरी को अपनी प्यारी प्यारी हाथों से लिखी हूँ सिट्टू जी। तो चलिए शायरी को स्टार्ट करती हूँ। सिट्टू जी आपकी परछाई हमारे दिल में है, कि सिट्टू जी आपकी परछाई हमारे दिल में है, आपकी यादें हमारी आँखों में है। आपको हम भुलाए भी तो कैसे, कि आपको हम भुलाए भी तो कैसे, आपकी मोहब्बत हमारी सांसों में है।